भाईजान में हम क्वाड से आए हैं। हमने 3 साल पहले इसका इलाज करवाया था, बिल्कुल ये अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक थी। तो अभी इसने अपने घर में वॉशिंग मशीन में कपड़े धोए हैं, तो उसके बाद को फिर तकलीफ़ शुरू हो गई है। तो अभी फिर हम आपके पास इधर आए हैं, तो इंशाल्लाह अभी इसका इलाज करवा रहे हैं, बिल्कुल ठीक ठाक हो गई है। और मैं तो आपके पास में और मरीज़ भी लाया हूँ, मैंने 4 5 6 मरीज़ और भी लाए, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक है, अभी क्वाड में है। अभी वो मेरे को दवाएं देते हैं कि बाबा ये जगह तुमने किधर से ढूंढी है, तो उन भी वो आदमी ठीक ठाक है। और मेरी अभी भी वाइफ है, भी सही है अभी, ठीक है। और